लेऊं खुद के डिसीजन में 100/100 छोरा वो ऐसू जो देऊं तने धूल चटा ब्रो। आजकल फोन पे ये मेरा हाल बुझे जो सब जान कहने बीरे साले बने अनजान। बीचों बीच खड़ा होके फिर करूं मैं ऐलान मन जिसका भी हो रहा मखा आजा मेरी जान। फौज गादड़ा की घेर धीरे मन ने एक लेना शेर कल्ला खड़ा रह गया खाली करके मैदान। कल्ला खड़ा रह गया खाली वाले यार।